बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक और खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह पाक आपको हर बीमारी से दूर रखे। दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने कफ के बारे में वीडियो अपलोड की थी। काफ़ी दोस्तों ने कमेंट्स किया कि इससे कोई आसान नुस्खा बताएं जो हम घर पर रहते ही इस मर्ज़ से छुटकारा हासिल कर सकें, क्योंकि मेडिसिन से काफ़ी दोस्तों ने कमेंट्स किए हैं कि हम इस मेडिसिन से तंग आ चुके हैं। कोई आसान नुस्खा बताएं कि हम इस जैसी मर्ज़ से कैसे बच सकते हैं। इस वीडियो में दोस्तों कफ के बारे में ही जानेंगे। चलते हैं वीडियो की। अगर आप दोस्तों ने वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। कफ के बारे में कुछ दिन पहले मैंने वीडियो अपलोड की थी, वो आपको आई बटन के ऊपर और वीडियो के एंड में लिंक उसका मिल जाएगा, क्योंकि उस वीडियो को देखने के बाद काफ़ी दोस्तों ने कमेंट्स किए हैं फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे कि हमें आसान नुस्खा कैसे इस जैसी मर्ज़ से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप दोस्तों ने घर पे रहते ही आपको इस जैसी मर्ज़ से छुटकारा दिलाना है। वो नुस्खा ये है दोस्तों, घर में आपने अदरक का 2 स्पून यानी 2 स्पून आपने उसका रस लेना है और 1 स्पून शहद का लेना है। इस दोनों को आपस में मिलाकर आप इसे धीरे धीरे ऐसा ऐसा मुंह में लें, क्योंकि दोस्तों तूने इस नुस्खे को 11 से 21 दिन तक अपनाना है। अपनाने के बाद आपको चंद ही दिनों में कुछ ना कुछ अफाका ज़रूर मिलेगा, क्योंकि दोस्तों ये घरेलू नुस्खा है, इसलिए थोड़ा सा टाइम लेता है। ना कि मेडिसिन यूज़ करने से चंद ही दिनों में अफाका हो जाता है, लेकिन काफ़ी दोस्तों ने कहा है कि हमें मेडिसिन से अफाका नहीं मिलता। आप इस जैसी मर्ज़ को छुटकारा दिलाने के लिए घरेलू नुस्खा अपना कर रेगुलर बेस पे आपने अपनाना है और जल्द ही जल्द आपको रिज़ल्ट मिलेगा। आई होप दोस्तों आप दोस्तों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह पाक आपको और आपकी फैमिली को हर बीमारी से दूर रखे। थैंक यू फॉर वॉचिंग। ओके, अल्लाह हाफिज़।